अस्सलामुअलैकुम। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। बारिश का मौसम के लिए मैं एक नुस्खा लेकर आई हूँ। ये नुस्खा सर्दी जुकाम और बलगम से राहत देगी हमें। इसके लिए बनाऊँगी, ये बड़े छोटे सभी को बहुत ही इससे फ़ायदा होगा। इसका फ़ायदा आप इसे बना कर करेंगे तो इसे पता चल जाएगा किस तरह का फ़ायदा है। इसे बनाने के लिए मैं कुछ तुलसी की पत्तियाँ लूँगी। तुलसी दो किस्म की होती है। ये काली वाली तुलसी है, ये बहुत ही फ़ायदा होता है। वो जो हरी तुलसी होती है वो भी होते हैं, लेकिन ये काली वाली बहुत ही फ़ायदा देती है। देखिए, ये मेरे पास दो किस्म की है, ये काली वाली, ये हरी वाली। देखिए, दो तरह के होते हैं। मैं इसे 5 से 6 तुलसी की पत्ती लूँगी और लूँगी 2 तेज पत्ता, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 6 काली मिर्च और मैं लूँगी लौंग, 2 लौंग लूँगी। इसका ऊपर जो डंडी का ऊपर जो फूल होता है, ये फूल के साथ में लेना। इस तरह से बिना फूल के इसे बिल्कुल भी मत लेना। और एक दालचीनी का टुकड़ा, इसे भी मैं लूँगी। और इसमें चीनी या नमक कुछ ऐड नहीं करेंगे, इसे बाद में मैं बताऊँगी इसके साथ में क्या लेना है। चलिए, इसका प्रिपरेशन मैं आपको दिखाती हूँ। इस नुस्खे को आप इसे एक साथ बनाकर 3 दिन पी सकते हैं। ये 3 दिन में सुबह शाम पीने पर एकदम बिल्कुल भी बलगम निकल के ख़त्म हो जाएगा और सर्दी जुकाम भी ख़त्म हो जाएगा। मैं इस कप से 1 कप पानी इसमें डाल चुकी हूँ और 1 कप पानी ऐड करूँगी। अदरक को मैं ग्रेट कर चुकी हूँ, इसे डाल लेंगे। तो तुलसी की पत्तियाँ हैं, मैं 6 लूँगी। ये हरी वाली भी है, ये काली वाली भी है, इसे मैं लूँगी। आप बच्चों के लिए बनाते हैं तो इसका क्वांटिटी थोड़ा कम कर दीजिए। बच्चे इसे 5 साल के ऊपर के बच्चे जो हैं वो इसे आराम से पी सकते हैं। और ये तेज पत्ता डाल लूँगी तोड़कर, 2 लौंग इसे भी डाल लूँगी, 1 दालचीनी का टुकड़ा उससे भी डाल लूँगी और काली मिर्च। इसे डालकर गैस पर रख लूँगी बॉयल होने के लिए। इसका बॉयल होकर ये जब आधा क्वांटिटी में हो जाएगा तभी इसे हम निकालेंगे। चलते हैं इसे गैस पर रखने के लिए। इसे मैं गैस पर रख चुकी हूँ बॉयल होने के लिए। ये बॉयल होकर आधी क्वांटिटी में हो जाएगा तो इसे मैं छान लूँगी। उसके बाद आगे का प्रोसेस मैं दिखाती हूँ। ये देखिए, पानी हमारा बॉयल हो रहा है। ये बॉयल होकर आधी क्वांटिटी में होने दो इसे। ये जब आधी क्वांटिटी में रह जाएगा तभी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बिल्कुल भी इसे बॉयल होकर आधा क्वांटिटी में रह चुका है। अब मैं इसे छान लूँगी। देखिए, अब रह चुका है 1 कप। इसे क्या करेंगे, इसमें एक सीक्रेट मिलाएंगे। इसे मिलाने पर वो भी सर्दी और बलगम जुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। वो है शहद। मैं आधा चम्मच शहद इसमें मिलाऊंगी। इसे बिल्कुल भी ठंडा मत करना, इसे गरम गरम ही फूंक मारकर चाय की तरह इसे पी लेना है। अब बारी आती है इसे किस तरह से लेंगे। इसे लेंगे सुबह चाय का समय 1 टाइम और शाम में 1 टाइम, दिन में 2 टाइम, 3 दिन तक इसे इस तरह से लेंगे तो आपका सर्दी जुकाम बलगम से छुटकारा पा लेंगे। इस तरह से आप घर पर बनाएं। आपका किस तरह से फ़ायदा होता है आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। आई होप वीडियो मेरी अच्छी लगी होगी। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना। मिलती हूँ अगले वीडियो पर। मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अल्लाह हाफिज़।